हाय गाइस, आपका स्वागत है टीएनजी रिव्यू चैनल पे। मेरा नाम है निताशा सिंह और आज हम करने वाले हैं ऑडियो टेस्टिंग हमारे नुबिया रेड मैजिक 3S की, जो कि हमारा लेटेस्ट गेमिंग डिवाइस है नुबिया की तरफ से। अगर आपको इस डिवाइस की अनबॉक्सिंग या बाकी की टेस्टिंग देखनी हो तो उन सबके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगे। अब आज के इस वीडियो में हम इस डिवाइस के कंप्लीट ऑडियो टेस्ट करेंगे, मतलब हम इसके स्पीकर का आउटपुट देखेंगे, इसके ईयरपीस का आउटपुट देखेंगे, इसकी ब्लूटूथ कनेक्टिविटी देखेंगे, हेडफोन्स के साथ हमें कैसी साउंड मिलती है और स्पीकर में कैसा आउटपुट मिलता है। हर एक चीज को पूरी तरह टेस्ट करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले अगर हम इसके ईयरपीस की साउंड को चेक कर लेते हैं, उसके लिए मैंने इस डिवाइस की कॉल कर दी है। तो अब हम देखते हैं कि मीटर में रीडिंग हमारी हाईएस्ट कितनी आती है। तो आप देख सकते हैं हमारी हाईएस्ट रेटिंग एक्चुअल में देखा जाए तो एवरेज से काफी अच्छी हमें मिल रही है। तो आपको इस डिवाइस के अंदर अगर आप ईयरपीस के थ्रू भी बात करते हैं तो आपको बढ़िया साउंड मिलेगी, आप आराम से शोर में भी बात कर पाएंगे। अब आइए चेक कर लेते हैं कि स्पीकर का आउटपुट हमें कैसा मिलता है। ये आप देख सकते हैं इसकी हाईएस्ट रेटिंग हमारी एवरेज से बहुत ज्यादा आई है, मतलब एवरेज हमारी 100 के पास आती है और उस हिसाब से इसके अंदर आपको बहुत तेज साउंड मिलेगी, एकदम मजेदार वाली। तो अब आगे बढ़ते हैं, आगे करते हैं इस डिवाइस की टेस्टिंग। सबसे पहले तो हमारे पास इस डिवाइस के साथ जो बॉक्स के अंदर ईयरफोन्स नहीं मिलते हैं, तो इसके लिए मैंने एक स्टैंडर्ड ईयरफोन्स रखे हुए हैं अपने 1 kg के ईयरफोन्स। इसको मैं कनेक्ट करूंगी और फिर हम सुनेंगे कि हमें ईयरफोन्स के साथ कैसी साउंड मिलती है। पहले हम 50% वॉल्यूम से स्टार्ट करेंगे, उसके बाद 75%, फिर 100%। तो 50% से मैं स्टार्ट करती हूँ। % पे ही बहुत ही अच्छी आवाज हमें मिल रही है, मतलब एकदम बढ़िया म्यूजिक आ रहा है, कोई फट नहीं रहा। एक्चुअल में तो बाकी डिवाइसेस के साथ जब भी मैंने ऑडियो टेस्ट किया है तो 50% पे मुझे हमेशा दबी हुई आवाज मिलती थी, लेकिन इसका 50% एक्चुअल में बहुत ही बढ़िया है। अब मैं 75% कर रही हूँ। मजेदार। 75% पे हमारी वॉल्यूम जो थी वो लाउड हो गई और उसमें हमें बढ़िया म्यूजिक ही सुनने को मिला। अभी भी आवाज बिल्कुल फट नहीं रही है और ना ही 50% पे ना ही 75% पे आपको बाहर का शोर सुनाई देगा। आप अच्छे से म्यूजिक को एंजॉय कर पाएंगे। अब मैं 100% कर रही हूँ। बहुत ज्यादा तेज हो गई है, मतलब मैं तो इतनी तेज नहीं सुन पाऊंगी, लेकिन जो लोग बहुत तेज म्यूजिक सुनना पसंद करते हैं वो तो बहुत अच्छे से एंजॉय करेंगे इस डिवाइस के साथ। ईयरफोन्स को कनेक्ट करके आपको म्यूजिक बढ़िया मिलेगा, मतलब गेम खेलने में भी आपको एकदम ऑसम मजा आएगा। सो इसका जो ऑडियो आउटपुट हमें ईयरफोन्स के साथ मिल रहा है वो बहुत ही जबरदस्त है। अब हम इसके साथ कनेक्ट करेंगे अपने हेडफोन्स को। ये मेरे स्कल कैंडी के हेडफोन्स है #2। इसके साथ हम वायर लगाएंगे और देखते हैं कि हेडफोन्स के अंदर हमें कैसी साउंड मिलती है। सो सेम 50% से स्टार्ट करेंगे। % की इसकी साउंड जो है हमारी वो ओके है, इसमें आपको बाहर का शोर भी सुनाई देगा। वो जो मैं डल की बात कर रही थी 50% पे, इसका थोड़ा सा डल लगेगा आपको। अब मैं 75% कर रही हूँ। 75% पे आपको बाहर का शोर तो सुनाई नहीं देगा, लेकिन अभी आवाज में उतना मजा नहीं आ रहा जितना उसका 75% था हमारा मजेदार। तो अब मैं इसको 100% करके देख रही हूँ। इसके 100% पे भी आपको बहुत तेज लाउड आवाज नहीं मिलेगी जैसे इसमें मिल रही थी, लेकिन फिर भी आवाज ठीक आ रही है, शोर आपको नहीं मिलेगा बाहर का और क्लियर आ रही है आवाज। तो इसको मैं बुरा नहीं कहूंगी, लेकिन इसमें यह है कि इतनी तेज नहीं हुई जितनी हमारे इस ईयरफोन्स के साथ थी। सो अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हम यूज करेंगे मेरे Sennheiser के ब्लूटूथ ईयरफोन्स को। इसको मैंने कनेक्ट कर लिया है। अब हम स्टार्ट करेंगे 50% वॉल्यूम से। इसके अंदर भी 50% पे हमारी आवाज दबी नहीं हुई है, बस कम है क्योंकि 50% पे रखी हुई है और एकदम क्लियर आ रही है। हालांकि थोड़ा बाहर का शोर आपको इसमें सुनाई दे सकता है। अब मैं 75% कर रही हूँ। 75% पे आपको काफी अच्छी साउंड मिलेगी, लाउड भी और एकदम क्लियर, मतलब मजेदार तरीके से आप इसको एंजॉय कर सकते हैं 75% पे। अब 100% करके देखते हैं कि कितनी तेज होती है।
100% पे काफी तेज हो गई, बढ़िया वाला म्यूजिक हमें सुनने को मिलेगा, मतलब आवाज बिल्कुल भी फटेगी नहीं, एकदम क्लियर आएगी। इन दोनों के साथ तो एकदम मजेदार साउंड हमें मिल रही है, मतलब ईयरफोन्स के साथ भी और ब्लूटूथ हेडफोन के साथ भी। अब हम ब्लूटूथ कनेक्टिविटी चेक कर लेते हैं। मैं इस डिवाइस को दूसरे रूम में रख कर आऊंगी और फिर देखूंगी कि आवाज कटती है या नहीं। पहले आवाज को थोड़ा कम कर लूं क्योंकि बहुत लाउड है। मैंने दूसरे रूम में रख दिया डिवाइस को और मैं आ गई हूँ, दरवाजा भी बंद कर दिया है, लेकिन एकदम क्लियर आवाज आ रही है, जरा भी नहीं फट रही। देखा जाए तो ब्लूटूथ कनेक्टिविटी बहुत ही सॉलिड है, मतलब मजेदार वाली ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिल रही है। मैं लेकर आती हूँ उसको और फिर हम ट्राई करेंगे उसको हमारे स्पीकर्स के साथ। कनेक्ट कर लिया है मैंने स्पीकर को। अब हम स्टार्ट करते हैं 50% वॉल्यूम से। पे दबी दबी सी आवाज है, तो 75% कर रही हूं मैं जल्दी से। पे भी ओके आवाज कहेंगे, बहुत ज्यादा तेज नहीं कहूंगी मैं इसको, तो 100% करके देखते हैं, उस पे शायद मजेदार हो जाए। तो 100% पे आपको आवाज जो है वो लाउड तो मिल रही है, फट नहीं रही है बिल्कुल भी, बट मेरे को लगता है थोड़ी और लाउड हो सकती थी, तो ओके ओके कहेंगे। उसकी परफॉर्मेंस को बहुत ज्यादा बढ़िया नहीं कहेंगे। एक्चुअल में पूरे हमारा जो ऑडियो टेस्ट आज हमने किया है उसके अंदर सबसे बढ़िया जो हमें साउंड मिल रही है वो हमें मिल रही है इसके साथ ईयरफोन्स के साथ जो हमने कनेक्ट किया था। उसमें आपको गेमिंग एक्सपीरियंस में बहुत ही सॉलिड मिलेगा, एकदम मजेदार वाली साउंड मिलेगी। उसके बाद हमारे ब्लूटूथ ईयरफोन्स आती हैं जिसके अंदर कनेक्टिविटी तो एकदम जबरदस्त है, उसके साथ आवाज भी बढ़िया है। उसके बाद आप हेडफोन्स को ट्राई कर सकते हैं और स्पीकर उनको मैं नॉर्मल ओके ओके एवरेज कहूंगी। सो आई होप आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। मैं जल्द वापस आऊंगी और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ, सो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।